हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल एसएससी प्लैनेट पे। तो गाइस, जो भी स्टूडेंट्स 15 मार्च 2020 को चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन की क्लर्क की पोस्ट के लिए टाइपिंग टेस्ट देने गए थे, तो उनके मन में ये डाउट था कि क्या उनका टाइपिंग टेस्ट दोबारा होगा या नहीं होगा। तो इसके बारे में डिपार्टमेंट ने जानकारी दे दी है। गाइस, पहली बात मैं आपको बता देता हूँ, ये जानकारी आपको साइट पे अवेलेबल नहीं है। ये जानकारी उन कैंडिडेट्स को मेल के थ्रू भेजी गई है जिन्होंने चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन में मेल के जरिए रिकंडक्ट के लिए रिक्वेस्ट डाली थी। कैंडिडेट्स ने मेल किया था चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन की ईमेल आईडी पर। तो गाइस, इन्होंने उन सभी कैंडिडेट्स का नाम भी बताया है जिन्होंने मेल भेजी थी। तो गाइस, देख, इसमें मैं बताता हूँ, ये आप सभी कैंडिडेट्स के नाम हैं जिन्होंने मेल भेजी थी। तो गाइस, इन्होंने क्या बताया है, इन्होंने कहा है कि आपकी जो मेल है, यू आर इन्फॉर्म दैट योर रिक्वेस्ट अंडर रेफरेंस हैव बीन कंसीडर्ड एंड सेम कैनॉट बी असीडेड टू। इसका मतलब ये हुआ कि आपकी रिक्वेस्ट पर उन्होंने कंसीडर किया, उन्होंने इसके बारे में सोचा और इसके बारे में काफ़ी विचार किया, परंतु इसके ऊपर वो सहमत नहीं है। और इसका मतलब तो ये हुआ कि गाइस, जिन भी कैंडिडेट्स का 15 मार्च 2020 को टाइपिंग टेस्ट हो गया है, उनका दोबारा से टाइपिंग टेस्ट नहीं होगा। अब डिपार्टमेंट आगे उसे कोई रिजल्ट बनाते समय रिलैक्सेशन देती है या नहीं देती है, ये बात डिपार्टमेंट आपको आगे बताएगा। अब गाइस, एक इम्पोर्टेंट बात उन सभी कैंडिडेट्स के लिए जिनका टाइपिंग टेस्ट अभी आगे होना है। गाइस, अभी सभी के सभी ऑफिसेज 100% अटेंडेंस के साथ बुला लिए गए हैं। सारे के सारे ऑफिशियल्स पर्सन्स अब ऑफिसेज जाते हैं। तो वेरी सून आपके लिए नोटिस होगा कब आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। जैसे ही ट्रांसपोर्टेशन मीन्स नॉर्मल काम करने लग जाएंगे। अभी इंटर स्टेट अलाउड कर दिया है, बट अभी ट्रांसपोर्टेशन इतना स्मूथ नहीं है, रेलवे काम नहीं कर रहा है। जैसे ही ये काम करता है तो आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। इसीलिए तैयारी में लगे रहें, थोड़ी थोड़ी जैसे भी चाहते हैं आप तैयारी करें। एंड वन इम्पोर्टेंट बात, अगर टाइपिंग प्रैक्टिस के लिए सेट्स चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप जाकर सेट्स ले सकते हैं। और एक नई टेस्ट सीरीज अगर आप चाहते हैं तो मुझे कमेंट में बता सकते हैं। तो गाइज़, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक दीजिएगा। एंड जो भी कैंडिडेट ने इस चैनल पहली बार देख रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो गाइज़, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ जल्द ही। तब तक के लिए बाय, जय हिंद, होप यू एंजॉय द वीडियो, बाय बाय।